long time, so we are dealing with topic number 11, 12 and 13, okay, sorry, topic number 10, 11 and 12. So let's start with topic number 10. Okay, so let's start with the topic number then, that is the concept of human growth and development. Now, if you see, they have asked multiple times question from this topic. This is one of the important topic for physical anthropology, right? So a 10 marker can be asked about human growth and development. Human growth and development, one 10 marker can be asked, right? So this you can cover from brain tree. Brain tree mein agar jayenge to ye 10 mark ka content mil jayenga. What do you mean by growth? What is the definition of growth? What is the definition of development? Jaise growth ke three principles hain. ग्रोथ ऑलवेज हैपन्स फ्रॉम टॉप टू बॉटम. ग्रोथ ऑलवेज हैपन्स फ्रॉम सिंपल, जैसे सिंपल सिंपल पार्ट आएंगे, देन द कॉम्प्लेक्स, द फिंगर्स एंड ऑल दोज थिंग्स डेवलप लेटर. लेकिन कोर पहले डेवलप होता है, इनर टू आउटर. वही अगेन एक्सट्रीमिटीज बाद में आ जाती है, कोर पहले आ जाता है, इनर टू आउटर. देन फॉर द ग्रोथ एंड डेवलपमेंट देर आर थ्री प्रिंसिपल्स अगेंस्ट, लाइक फिजिकल ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, फिजिकल ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, पर्सनैलिटी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, social growth and development and intellectual growth and development. So what is the difference between growth and development? What are the features of the growth? What are the features of the development? Fir growth kya hoti hai? It is, growth is more of qualitative in nature. Growth is more of qualitative in nature, hai na? To growth and development mein qualitative quantitative ka kya difference hai, ye bhi dekh lijiye, hai na? So this can be asked, this can be covered from brain tree. Now the next, again, stages of growth. Now stages of growth, there are, right, prenatal stage, prenatal, postnatal, prenatal, postnatal, adolescent, right, adolescent, then maturity and senescence. There are multiple stages. So आप अगर देखेंगे तो इस पर बहुत बार question पूछा जा चुका है. So इस पे जो question आते हैं, so they basically ask about all the stages, write about all the stages of the growth and describe any stage in a detailed manner. तो आपने हमेशा prepare करना है adolescence, क्योंकि adolescence इसके ऊपर अलग से 10 marker question आ सकता है, because adolescence is one of the important stage of growth, right? तो आप ये सारा जो है brain tree, सिर्फ थोड़ा थोड़ा, मतलब इसमें ज़्यादा आप prepare करने की ज़रूरत नहीं है. So you can, जैसे prenatal में क्या होता है, क्या growth होती है, क्या development होती है, simple simple चीज़ें हर एक के बारे में एक पाँच दस लाइन prepare कर लेना. लेकिन adolescent you prepare this for a 10 marker, इसमें एक 10 marker के लिए prepare करना. Adolescence you can cover this from peanut. Adolescence में you know you should cover social growth क्या है, physical growth क्या है, ठीक है. Physical growth, again, it is difference in male and female, it is different. Here another concept is growth spurt, right? Now, growth spurt, it is, you know, growth spurt kya hota hai ki ekdam se height, weight and then jo ye hai, isme change hota hai. At the same time, there are differences in the sexual organs also. So, you need to prepare this in a detailed manner, theek hai? तो ये पीनट से प्रिपेयर करिएगा एडोलेसेंस, ठीक है. देन फैक्टर्स अफेक्टिंग ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, फैक्टर्स अफेक्टिंग ग्रोथ एंड डेवलपमेंट. दिस टॉपिक आई थिंक यू कैन कवर गुड फ्रॉम ई पाठशाला. ई पाठशाला का जो भी पीडीएफ मिलता है ना, ई पाठशाला आप सर्च करेंगे तो उसमें एंथ्रोपोलॉजी में सेक्शन में जाएंगे, अगर टॉपिक वाइज जाएंगे तो डेफिनेटली विल गेट दिस. सो ई पाठशाला में अगर आप पीडीएफ सेक्शन में जाके अगर देखेंगे, देर आर दिस मल्टीपल फैक्टर्स, राइट, जेनेटिक फैक्टर्स, सोशियो इकोनॉमिक फैक्टर्स, कल्चरल फैक्टर्स, एनवायरमेंटल फैक्टर्स. अभी सोशियो इकोनॉमिक फैक्टर्स में अगर आप जाके देखेंगे, सो देर विल बी मल्टीपल केस स्टडीज यू विल फाइंड. केस स्टडीज में आपको दिखेगा कि वॉट इज द डिफरेंस ऑफ द एजुकेशन, है ना, पेरेंट का अगर एजुकेशन चेंज है, फिर इकोनॉमिक स्टेटस पे क्या है, ऑल दीज थिंग्स यू विल फाइंड. इस पर अच्छे अच्छे केस स्टडीज मिलेगी, सो दैट यू विल फाइंड इन ई पाठशाला. दिस इज द कंटेंट विच आई हैव नॉट सीन मेनी पीपल हैव रिटन, सो आई थिंक यू कैन रेफर टू दिस. एंड देन कल्चरल में फिर मतलब नीदरलैंड की कुछ स्टडी है कि स्मोकिंग अगर करने से फिर हाउ डज इट अफेक्ट द ग्रोथ एंड डेवलपमेंट ऑफ द चिल्ड्रन, राइट. सो ये सारी चीज़ें अब इट्स वेरी वेरी गुड गिवन इन ई पाठशाला, ठीक है. Then the next concept is aging and senescence. Aging and senescence, ठीक है. अभी aging क्या होता है and senescence क्या होता है. Now senescence जो है
आप एजिंग एंड सेनेसेंस का अगर डिफरेंस ले, एजिंग इज मोर ऑफ बायोलॉजिकल इन नेचर, एजिंग इज मोर ऑफ बायोलॉजिकल नेचर, मतलब एजिंग विथ टाइम होते जाता है, विथ टाइम आपकी सेल जो है वो खराब होते ही जा रही है, ठीक है। सेनेसेंस इज मोर ऑफ यू नो कि आप कभी कभी जो ग्रे हेयर है, राइट, ग्रे हेयर, नाउ दो यू आर नॉट बायोलॉजिकली आप 50 की नहीं है, बट सेनेसेंस जो हो रहा है, ओके, सो मतलब ग्रे हेयर हो रहे हैं, सो दैट इज द डिफरेंस बिटवीन एजिंग एंड सेनेसेंस। तो एजिंग एंड सेनेसेंस क्या होता है, व्हाट आर द रीजंस बिहाइंड इट, इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट अगेन। तो ये भी आप ब्रेन ट्री से अगर आप ये करेंगे ना, ब्रेन ट्री और इससे इसके कुछ सेवन यू नो से मतलब कैसे कैसे होता है कि सेल कुछ किस किस फेजेस से जाती है, कुछ सेवन स्टेजेस हैं, ट्राई टू कवर दिस, दिस कैन बी आस्क फॉर 10 मार्कर्स, दे हैव एक्चुअली आस्क। 2018 में व्हेन आई अपीयर्ड फॉर द फर्स्ट टाइम ऑल्सो देर वॉज अ क्वेश्चन ऑन एजिंग एंड सेनेसेंस, सो दे बेसिकली आस्क बिटवीन एजिंग एंड सेनेसेंस द डिफरेंस बिटवीन द डेवलपिंग एंड डेवलप्ड कंट्रीज, समथिंग ऑफ दैट शॉर्ट दे आस्क्ड, ठीक है। देन एजिंग एंड सेनेसेंस पे ही बेस्ड थियरीज है, दिस यू कैन कवर फ्रॉम ब्रेन ट्री, ये जो है आप ब्रेन ट्री से कवर करेंगे ये थियरीज। देर आर टू टाइप्स ऑफ थियरीज, स्टोकेस्टिक थियरी। अभी ये स्टोकेस्टिक क्या होता है, स्टोकेस्टिक बेसिकली ये होता है कि दीज आर द इवेंट्स विच आर हैपनिंग ओवर टाइम, मतलब आपका सेल को डैमेज हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है, राइट, देर आर ऑक्सीडेशन इज द प्रोसेस, राइट, या सेल मतलब सेल भी तो बूढ़ी होते जा रही है, सो देर आर एरर थियरीज, राइट। देन देर इज फ्री रेडिकल थियरी। फ्री रेडिकल क्या है, ऑक्सीडेशन होता है, ऑक्सीडेशन जैसे ही होता है तो आपका लाइफस्टाइल जो है आप बूढ़े लगने लग जाते हैं, राइट, सो दैट इज दीज आर द स्टोकेस्टिक थियरी। नॉन स्टोकेस्टिक थियरी, दीज आर द प्री डिटर्मिंड इवेंट, प्री डिटर्मिंड इन द सेंस कि एक सेल है वो कितनी बार डिवाइड होगी, इसकी एक बायोलॉजिकल क्लॉक सेट है, वो 30,000 टाइम्स डिवाइड होगी, 30,000 के बाद वो नहीं डिवाइड होगी, राइट, सो दैट इज द प्री डिटरमाइंड इवेंट। सो दीज आर द नॉन स्टोकेस्टिक थियरी, सो दे कैन आस्क यू इन यूपीएससी की स्टोकेस्टिक एंड नॉन स्टोकेस्टिक थियरी के बारे में पूछ सकते हैं, सो दैट्स व्हाई आई हैव डिस्टिंग्विश्ड फॉर यू। देन देर इज दिस बायोलॉजिकल एंड क्रोनोलॉजिकल लॉन्जिविटी। अभी इसमें भी वही है कि क्रोनोलॉजिकल मतलब आपका जो विथ बर्थडे होता है ना, कि आप जो भी है, बायोलॉजिकल मतलब आपकी जो है जैसे मेनार्च, मेनोपॉज एंड ऑल दोज थिंग्स, सो इसका कंटेंट ज़्यादा अवेलेबल नहीं है, तो ये एक बार देख लेना है, क्योंकि आई हैव नॉट ऑल्सो नॉट फाउंड अ वेरी गुड कंटेंट रिलेटेड टू दिस। इफ यू गेट दैट यू प्रिपेयर अ 10 मार्कर, बिकॉज अगेन दिस क्वेश्चन हैज नॉट बीन आस्क्ड बाय यूपीएससी टिल नाउ, ठीक है। Then the next is one of the important topic again is somatotyping. Somatotyping. This is very, very, very important. ठीक है, अभी इसमें क्या है, somatotyping क्या है, somatotyping is done on the basis of like various features. तो कोई criteria रख के human bodies, there are like अभी जितने भी humans हैं, so at one point they wanted to differentiate humans on the basis of their physical features, right? तो मल्टीपल अदर लाइक वेरियस डिफरेंट पीपल हैव यूज डिफरेंट काइंड ऑफ क्राइटेरिया फॉर दिस, ठीक है, फॉर दिस। जैसे वायोला यूज सम अदर क्राइटेरिया, क्रेशमर यूज दैट, कि क्रेशमर ने तो वो एंथ्रोपोलॉजिकल इंस्पेक्शन जो किया वही क्राइटेरिया क्रेशमर ने यूज किया, राइट, एंड एट द सेम टाइम जो दिस पर्सन शेल्डन ने तो बस फोटो खींचा है, शेल्डन के लाइक द क्राइटेरिया ऑफ द शेल्डन इज क्लिकिंग द फोटोज एंड ऑन द बेसिस ऑफ दैट, एंड देन देर इज हीथ एंड कार्टर इज द इम्प्रूव्ड वर्जन ऑफ शेल्डन। तो हीथ एंड कार्टर हैज बीन आस्क्ड मल्टीपल टाइम्स बाय यूपीएससी, ये बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है हीथ एंड कार्टर पे, एंड शेल्डन पे भी बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है। तो दीज थिंग्स यू शुड प्रिपेयर, अगेन दिस इज गिवन गुड, मतलब ये पीनाथ एंड ब्रेन ट्री में दिया है, पीनाथ एंड ब्रेन ट्री में दिया है, तो ये आप सोमेटोटाइपिंग बहुत अच्छे से करना। अभी जैसे वायोला बोलता है, वायोला में क्या है, देर इज वन लॉन्जी टाइप, देर इज वन नॉर्मो टाइप, देर इज मिक्सड एंड देर इज ब्रैकी टाइप, ये वायोला बोलता है। फिर क्रेशमर बोलता है देर इज पिकनिक, एथलेटिक एंड लेप्टोसोम, राइट, देन शेल्डन एंडो, एक्टो, मॉर्फो, जो भी है, मिजो। अभी सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, मेनी पीपल वेन एवर आस्क दे राइट दिस, बट आई हैव सीन फ्यू पीपल राइटिंग द रेलेवेंस ऑफ एनी सोमैटोटाइपिंग मेथोडोलॉजी। आप सोमैटोटाइपिंग कर रहे हो तो बट यू नीड टू आस्क यूर सेल्फ नो, वाई आर यू डूइंग दिस,
राइट, सोमैटोटाइपिंग कर रहे हैं लेकिन क्यों कर रहे हैं, राइट, यू डोंट लाइक, यू शुड नो दिस, राइट। तो इसका भी शायद पीनाथ में बहुत अच्छा दिया है कि व्हाट इज़ द फंक्शनल, कि सोमैटोटाइपिंग करेंगे तो जैसे वन इज मेजर कि आप स्पोर्ट्स का ये कर सकते हो, स्पोर्ट्स सिलेक्शन में बहुत फ़ायदा होगा कि दिस पर्सन शुड गो इन दिस स्पोर्ट। जैसे एक्टो जो है हिट एंड कैरेक्टर मेथोडोलॉजी, द पर्सन हु फॉल अंडर द कैटेगरी ऑफ एक्टो दे आर वेरी गुड सूटेबल फॉर द बास्केटबॉल। द पर्सन हु आर मीजो, मीजो मतलब क्या होंगे कि जो मस्कुलर होंगे, थोड़ा रेक्टेंगुलर बॉडी, हार्ड बॉडी होगी, दे आर वेरी गुड वेट लिफ्टर और शॉर्ट पुटर, राइट। सो दिस इज द काइंड ऑफ मेथोडोलॉजी यूज्ड बाय, लाइक दिस आर साइंटिफिक मेथड्स यूज्ड बाय पीपल, राइट। देन देर आर बिहेवियर पैटर्न्स जो है वो गेस कर सकते हैं, राइट। क्रेशमर्स आर मोस्टली, क्रेशमर के जो कैटेगरी अगर देखेंगे उसमें से जो पिकनिक है दे आर मोस्टली एक्सट्रोवर्ट्स, राइट। दिस इज हाउ द यू नीड टू राइट द सिग्निफिकेंस ऑफ दिस मेथोडोलॉजीज ऑल्सो, ठीक है। देन मेथोडोलॉजीज, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है बहुत, राइट। देन द मेथोडोलॉजी इज फॉर ग्रोथ स्टडी। अभी ग्रोथ हो तो रही है लेकिन ग्रोथ मेजर कैसे करेंगे, राइट। ग्रोथ मेजर कैसे करेंगे, अगेन दिस क्वेश्चन वॉज आस्क्ड 2017, 2018, 2020, बहुत बार क्वेश्चन ये पूछा गया है, इस पर बहुत बार क्वेश्चन पूछते हैं वो। सो देर आर थ्री मेथड्स मेजरिंग कि कैसे ग्रोथ मेजर करते हैं। वन इज योर क्रॉस सेक्शनल मेथड। अभी क्रॉस सेक्शनल मेथड में वो लोग क्या करते हैं, लेट से हाइट मेजर करनी है, विद टाइम हाइट कैसे इंक्रीज कर रही है, दे विल टेक द 10 persons ऑफ एज 5, 10 persons ऑफ एज 10, 10 people ऑफ एज 15, 10 ऑफ एज 20, एंड दे विल मेजर कि इनमें कैसे एज वाई, मतलब एज के हिसाब से हाइट का वेरिएशन कैसे हो रहा है, राइट। सो दे टेक अ ग्रुप ऑफ पीपल ऑफ अ पर्टिकुलर एज, राइट। नाउ इन लॉन्जिट्यूडिनल मेथड, लॉन्जिट्यूडिनल मेथड में क्या करते हैं वो, दे टेक ओनली वन पर्सन, एक्स पर्सन, एंड दे ट्रैक हिज और हर ग्रोथ, कि व्हाट वाज द ग्रोथ व्हेन दैट पर्सन वाज 5 years old, 10 years old, 15 years old, 20 years old, राइट। बट नाउ दिस लॉन्जिट्यूडिनल मेथोडोलॉजीज यू कैन सी दिस आर वेरी टाइम टेकिंग बिकॉज यू हैव टू वेट फॉर द पर्सन टू ग्रो अप एंड देन ओनली यू कैन स्टडी। बट क्रॉस सेक्शनल मेथड कैन हेल्प अस स्टडिंग एट वंस, but again you can understand the difficulties in this and at the same time the lacunas in these methodologies, but these methodologies can, matlab multiple methodologies can be used at the same time to measure the growth, right, and semi longitudinal applies the benefits of both. This is again very good given in brain tree mein bahut acha diya hai, hai na, brain tree mein acha diya hai inhone, so you can refer to that. This is also given good in e-paathshala also. E-paathshala में भी काफ़ी अच्छा दिया है. E-paathshala में भी it is given good. So, but this is again a very very important topic. ठीक है. इसके notes and हाँ, इसके आपने क्या करना है, what do you mean by cross-sectional methodology? ये कुछ 5 lines लिखेंगे आप, and you write the what are the advantages, of that method, and what are the limitations, limitations or disadvantages. Make sure that, because the question has been asked in that manner only. ठीक है. So that is all about topic number 10. Let's go to topic number 11. Topic number 11 में like it is more about the human, जो population and all that. Okay. So इसमें क्या है, relevance of menarche, menopause and other bioevents of fertility. अभी ये जो menarche and menopause है, these are the events which happen, right? तो मेनार्क है, मेनार्क, सो मेनार्क में व्हाट इज द रेलेवेंस ऑफ द मेनार्क, मेनार्क का रेलेवेंस क्या है, सो इट इज मोर अबाउट व्हाट इज द एज ऑफ मेनार्क, राइट। एज मेनार्क कब आता है, इसका एज, नाउ दिस एज डिफर्स इन डिफरेंट सोसाइटी एंड देर आर डिफरेंट रीजंस बिहाइंड, वेदर इट इज डाइट, वेदर इट इज एज, वेदर इट इज एक्सपोजर टू द सोसाइटी, राइट। एज ऑफ मेनार्क यू हैव टू बेसिकली राइट अबाउट एज ऑफ मेनार्क and the changes happening in the female body because of the menarche. Same goes for the menopause, what is the age of menopause and the changes happening in the human body. Now there are multiple theories and case studies associated with this menarche and menopause. There are various case studies associated with this, right. So now you have already studied the socio-cultural anthropology, you have seen that
Now here you get the opportunity to link paper 1 and paper 2. You have studied menarche and menopause. Where did you study? If you recall, you studied the which topic? Interpretative methodology given by Victor Turner, right? Victor Turner in the Dembu Society. ठीक है, so वहाँ पे he talked about menarche and menopause and how this is उसका मतलब क्या relevance and all that. Also this was talked menarche specifically was मतलब the age of coming of age in Samoa. Also in some manner like your culture personality school theories also discusses about this. ठीक है, तो ये menarche menopause आपको पीनाथ में मिल जाएगा. बट यू शुड ऑल्सो फॉर केस स्टडीज यू कैन रेफर टू सचिन गुप्ता सर के जो हैंड रिटन नोट्स थे उनको भी रेफर कर सकते हैं आप. सचिन गुप्ता सर के जो हैंड रिटन नोट्स थे यू कैन रेफर टू दैट ऑल्सो. एंड जो अदर बायो इवेंट्स टू फर्टिलिटी है, सो बेसिकली दिस इज स्टरिलिटी, एडोलेसेंट स्टरिलिटी मीन्स वेन दैट गर्ल हैज जस्ट स्टार्टेड menarche but she cannot get pregnant at that time only because the zygote cannot form properly, right? Then there is postpartum sterility. Once the girl becomes pregnant, now she is breastfeeding, in that time also it is not possible for that girl to pregnant again, for that person to pregnant again. Then there is reproductive wastage in the sense ki stillbirth hota hai, all those things. Also it is related to fecundity means reproductive potential. So this is also important topic, you can cover this from PNath and Sachin Gupta sir ke ek bar notes dekh lijiyega. Ye wala other bio events to fertility is very good given in Braintree mein acha diya hai ye. Theek hai. Then fertility patterns and differentials. This is same as जो इधर पूछेगा कि biological and sociological factors influencing fecundity fertility, ये same ही है. ठीक है, अभी fertility patterns and differentials क्या बोल रहे हैं कि fertility patterns कैसे हैं. There are multiple factors associated with this: social factors, ecological factors, cultural factors, economic factors, right? So there are multiple factors associated with these fertility patterns and differentials. क्योंकि fertility अगर differ करती है, now consider this social pattern. Now again we can see this demographic theories, we'll see. अभी ये Dumont क्या बोलता है, social capillarity में क्या बोलता है, the moment a person rises in social status, you know, उनकी फर्टिलिटी कम होती है. दो फिकंडिटी है, मतलब फिकंडिटी मतलब दे आर पोटेंशियल टू हैव मल्टीपल चाइल्ड्स, बट द मोमेंट दे राइज दे डू नॉट गो फॉर मल्टीपल चाइल्ड, राइट? सो इनकम इज वन क्राइटेरिया. नाउ इफ यू गो विद द नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 5 का अगर डेटा आप देखेंगे, एंड यू मस्ट इफ यू सी द एजुकेशन ऑफ द मदर, if you see the education of the mother, there is a direct correlation between education of the mother. The higher she is educated, having less number of children, iska relation hota hai TFR, total fertility rate se aap dekh sakte hain, right? Also one is education of the mother, second hota hai economic status, standard of living, then rural urban difference, then northern states and southern states difference. So there are social reason kya hai, jaise one of the social reason is joint family. If there is a joint family, there is a very high chance that couple can have many children because there are multiple people to take care. Then ecological, jaise maine bola urban rural, theek hai. Then cultural hota hai, cultural jaise abhi सिक्किम में ऑल्सो उन्होंने बोला कि यू नो सिक्किम में बोला कि बहुत मतलब ज़्यादा ये होना चाहिए, बर्थ देना चाहिए, समथिंग लाइक दैट. सो देर आर मल्टीपल फैक्टर्स. सो इसका नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे से, देन देर इज कास्ट वाइज रिलीजन वाइज डिफरेंट TFR, ये भी है, आप डेटा कोट कर सकते हैं आप. ठीक है,
that like the content for this you can take from anthropology simplified. Anthropology simplified से आप मतलब headings ले सकते हैं, and data you should get from NFHS 5, National Family Health Survey 5 से आपने data लेना चाहिए, ठीक है. Then there is topic demographic theories. One is your demographic theory, जो major demographic theory है, जो multiple stages की human population growth कैसे हुई and then decrease कैसे हुआ, that demographic theory can be asked itself for 10 marks, right? ये 10 मार्क के लिए आ सकता है. एंड देन देयर आर सिलेबस में जैसे मेंशन किया कि बायोलॉजिकल थियरी, सोशो कल्चरल थियरी है ना, ये भी मेंशन किया है. अभी बायोलॉजिकल थियरी में जैसे ये है कि जैसे मैंने यहाँ पे नाम दिए हैं, आई हैव गिवन यू नेम्स, यू नीड टू गो ऑन द गूगल एंड सर्च दिस, यू नीड टू गो ऑन द गूगल एंड सर्च दिस, ठीक है. जैसे मैंने बोला कि डाइट पे बेस्ड है, देयर इज दिस, व्हाट वाज रिटन हियर, यहाँ पे क्या था, यहाँ पे आई फॉरगॉट नो, अभी क्या लिखा था मैंने, आई हैव टू, आई डोंट नो व्हाट आई हैव रिटन. वन इज डाइट पे बेस पे, जैसे यहाँ पे लिखा है कि थॉमस डबल डे गेव वन थियरी, राइट, थॉमस डबल डे गेव वन थियरी. देन डेंसिटी के ऊपर सैडलर गेव वन थियरी, राइट. सो देर आर दिस मल्टीपल थियरीज विच आर गिवन, राइट. फिर देन देर इज डायट पे, यस, देर वॉज डी कास्त्रोस थियरी, डी कास्त्रो. देन सेक्सुअल डिजायर पे माल्थस हैज गिवन थियरी, माल्थस थियरी इज ऑल्सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. यू विल गेट ऑन इंटरनेट, ये आपको शायद पीनाथ में भी कुछ दिया है, ब्रेंट्री में भी कुछ दिया है, ब्रेंट्री ऑल्सो यू विल गेट दिस थियरी, बट मेक श्योर दैट यू डिस्टिंग्विश दोज थियरीज बिटवीन इन दीज, क्योंकि सिलेबस में ये मेंशन किया है बायोलॉजिकल थियरीज एंड ऑल दैट, ठीक है. देन सोशल पे, एज आई वॉज डिस्क्राइबिंग यू, ड्यूमोंट हैज गिवन सोशल कैपेबिलिटी, हर्बर्ट स्पेंसर सेम इन द मैनर ऑफ ड्यूमोंट, हर्बर्ट स्पेंसर भी यही बोलता है कि जैसे आप अमीर बनते जाते हो आपकी फर्टिलिटी डिक्रीज होती जाती है. कार्ल मार्क्स ये बोलता है कि इधर क्लास डिफरेंस के बारे में बात करता है, कार्ल मार्क्स, क्लास डिफरेंस, दिस विल गेट इन ब्रेन ट्री, ठीक है. देन देर आर इकोनॉमिक थियरीज, जेसी कार्डवेल कुछ बोलता है, आर ए स्टर्लिन कुछ बोलता है, बेकर कुछ बोलता है, जस्ट प्रिपेयर दिस थियरीज, टू थ्री लाइन्स ऑन द बेसिस ऑफ दिट, एंड देर कैन बी सम क्रिटिसिज्म अगेंस्ट दैट थियरी, क्योंकि कोई भी थियरी तो परफेक्ट नहीं है, सो देर कैन बी सम क्रिटिसिज्म अगेंस्ट दिस थियरी. देन दिस टॉपिक बायोलॉजिकल एंड सोशो इकोलॉजिकल फैक्टर्स इन्फ्लुएंसिंग, बायोलॉजिकल एंड सोशो इकोलॉजिकल, मैंने फीकेंडिटी इज एक्चुअल मैक्सिमम कैपेसिटी, पोटेंशियल क्या है, पोटेंशियल, अ वुमेन इफ शी गेट्स हर मेनार्ज एट द एज ऑफ 16 एंड इफ शी कंटिन्यूज बींग प्रेगनेंट 49, तो कितने सारे चिल्ड्रन हो सकते हैं, दैट इज द मैक्सिमम पोटेंशियल. बट फर्टिलिटी इज़ द एक्चुअल कंडीशन, एक्चुअल क्या है, कितने हुए हैं बर्थ, दैट इज फर्टिलिटी, राइट. सो हाउ द फिकंडिटी इज डिटरमाइंड, हाउ द फर्टिलिटी इज डिटरमाइंड, अगेन दिस क्वेश्चन वॉज आस्क इन 2018 में आया था ये क्वेश्चन, ओके. सेम यू शुड डू फॉर नेटैलिटी, बर्थ है ना, नेटैलिटी का क्या सीन होता है, एंड मोर्टैलिटी कैसी होती है, वॉट आर द बायोलॉजिकल रीजन्स, भाई बायोलॉजिकल रीजन्स, वॉट आर द बायोलॉजिकल रीजन्स, क्यों नहीं होते बायोलॉजिकल रीजन्स, देर आर मल्टीपल बायो रीजन्स, कैंसर है, मैनी डिसीजेस आर देयर, राइट. इकोलॉजिकल क्या है रीजन्स, ये आप, दिस इज गिवन गुड इन एंथ्रोपोलॉजी सिंप्लीफाइड, ठीक है, ये मोर्टैलिटी से रिलेटेड, ठीक है. सो दैट इज ऑल अबाउट यूर 11th टॉपिक. लेट्स गो फॉर द एप्लीकेशन ऑफ एंथ्रोपोलॉजी, ये बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है, इससे बहुत क्वेश्चन भी आ सकते हैं, बहुत स्कोरिंग है. फर्स्ट है उसका स्पोर्ट्स को बोलते हैं, किनान्थ्रोपोमेट्री भी बोलते हैं, राइट. अभी स्पोर्ट्स में क्या है, हाउ एंथ्रोपोलॉजी कैन बी यूज्ड इन स्पोर्ट्स, जैसे आई वॉज एक्सप्लेनिंग, वन इज व्हाट आर द प्रिंसिपल्स ऑफ एंथ्रोपोलॉजी विच आर इम्पॉर्टेंट फॉर द एंथ्रोपोलॉजी, फॉर द मतलब एंथ्रोपोलॉजी ऐसे क्या प्रिंसिपल्स है जो उसको लायक बनाता है कि उसको स्पोर्ट्स में यूटिलाइज किया जाए, राइट. सो कुछ प्रिंसिपल्स होंगे सच एज द स्टडी ऑफ जेनेटिक्स,
study of genetics, somatotyping, right? Then और जेनेटिक्स का स्टडी करेंगे, हाइट वेज का उसका स्टडी करेंगे, देन देर विल बी वेरियस साइंटिफिक मेथोडोलॉजी विच आर डेवलप्ड, राइट? देन बायोकल्चरल फैक्टर्स, सो सबका स्टडी करता है एंथ्रोपोलॉजी. ओके, दैट मेक्स एंथ्रोपोलॉजी सुटेबल टू स्टडी स्पोर्ट्स. ठीक है, देन व्हाट आर द एप्लीकेशंस? एप्लीकेशंस क्या है? जैसे इंडिया में कुछ हैव इंडिया यूज्ड स्पोर्ट्स एंथ्रोपोलॉजी, राइट? वो जैसे झारखंड के ट्राइबल्स हैं, झारखंड ट्राइबल्स, दे आर वेरी गुड आर्चर्स. कैसे? ऑन द बेसिस ऑफ देयर जो भी सोमैटोटाइपिंग है, फिजियोलॉजी है, राइट? सो दे हैव बीन सेलेक्टेड फॉर दिस. सो दिस इज हाउ स्पोर्ट्स एंथ्रोपोलॉजी, नॉलेज ऑफ एंथ्रोपोलॉजी यूज इन स्पोर्ट्स. देन देर इज न्यूट्रिशनल एंथ्रोपोलॉजी. नाउ हाउ एंथ्रोपोलॉजी कैन हेल्प इन न्यूट्रिशन? अगेन यहाँ पे आप देखिए, स्पोर्ट्स में काम आता है. देन डाइट, लोकल डाइट. देन देर इज, इफ यू हर्ड अबाउट कि कौन से पॉपुलेशन को क्या खिलाना चाहिए, क्या नहीं खिलाना चाहिए, लैक्टोज इंटॉलरेंस कौन है, क्या नहीं है, ऑल दोज थिंग्स आर स्टडीड इन न्यूट्रिशनल एंथ्रोपोलॉजी. नाउ इफ यू सी, कंसिडरिंग इंडियाज थ्री फोल्ड प्रॉब्लम, क्या है इंडिया का प्रॉब्लम? वन इज हिडन हंगर, दूसरा है ओबेसिटी, एंड तीसरा है मैलन्यूट्रिशन. ठीक है, मैलन्यूट्रिशन में क्या होता है? खाना अच्छा नहीं मिलता है. हिडन हंगर में क्या है? मैलन्यूट्रिशन में तो खाना कम ही मिलता है. हिडन हंगर में यू गेट फूड बट यू आर नॉट गेटिंग बैलेंस्ड डाइट, यू आर नॉट गेटिंग न्यूट्रिशियस फूड. एंड देन देर इज ओबेसिटी, जहाँ पे आप ओवर ईट कर रहे हैं. सो हाउ द न्यूट्रिशनल एंथ्रोपोलॉजी कैन बी हेल्पफुल टू सॉल्व दिस प्रॉब्लम इन इंडिया, सच टाइप ऑफ क्वेश्चन कैन बी आस्क्ड. यू एक्सपेक्ट सच टाइप ऑफ क्वेश्चन इन एंथ्रोपोलॉजी नाउ. ठीक है, देन देर इज डिजाइनिंग ऑफ डिफेंस एंड अदर इक्विपमेंट्स, डिजाइनिंग ऑफ द डिफेंस एंड अदर इक्विपमेंट्स. अभी ये भी बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है. सो वॉट मेक्स एंथ्रोपोलॉजी अगेन, कि एंथ्रोपोलॉजी ऐसा क्या करती है कि भाई इसको, ये अगेन सोमैटोटाइपिंग, ह्यूमन फिजिक्स स्टडी, फिजियोलॉजी, देन सोमैटोटाइपिंग, राइट? ये सब स्टडी करती है एंथ्रोपोलॉजी. सो जैसे यहाँ पे मैंने लिखा है, यूज़र विद द हेल्प ऑफ एंथ्रोपोलॉजी, यूज़र एंड मैन्युफैक्चरर. ये यूज़र है, यूज़र का मैंने शेल्डन मेथड या हीथ एंड कार्टर मेथड से सब मैंने सोमैटोटाइपिंग करा लिया. सो मैन्युफैक्चर है, मैन्युफैक्चर ने क्या किया, यूज़र से बात करके ये किया, बाय यूजिंग द नॉलेज ऑफ एंथ्रोपोलॉजी. सो मैन्युफैक्चर डिजाइंस द प्रोडक्ट, विच गिव्स एफिशिएंसी, कंफर्ट एंड सेफ्टी, कंफर्ट एंड एफिशिएंसी, राइट? टेक द एग्जांपल ऑफ द पार्शियल प्रेशर सूट. नाउ वी आर प्लानिंग टू सेंड India's people in space, गगनयान में हम बाहर भेजना चाहते हैं. Now Indian body is very different as compared to other astronauts of other country, right? So if you want to design the partial pressure suit for Indian people, then we need to take their dimensions. What is their somatotypic? What is their physique? What is the height? What is the weight? What is the... So all these things you need to take care. You need to design those gun turret, you need to design the cockpit and all those things. Ergonomics, again, ergonomics can be asked for 10 marks. Ergonomics. Right? So designing of the ergonomics is designing of the workplace according to the human requirement. Right? Bahut important topic hai ergonomics. Again, this is very interesting. This has been asked multiple times in the paper. Right? So this, the extension of this is designing of the defense and other equipments, how this can be, anthropology can be helpful in defense. We, aap simple dekhiye, let's say Russian. Now, hamara jo Sukhoi hai, right? It is Russian made hai Sukhoi. Abhi Russia ke logo ke liye, unka height, unki weight, unki body, it's completely different. You want to design that cockpit, you want to design the Sukhoi's cockpit according to the Indian pilot.
तो भाई इंडियन पायलट के हिसाब से डिज़ाइन करना चाहते हैं तो हमें अर्गोनॉमिक्स यूज़ नहीं करना पड़ेगा, हमें ये वाला नॉलेज नहीं यूज़ करना पड़ेगा, हमें यूँ इंडियंस का सोमैटो टाइपिंग क्या है ये नहीं यूज़ करना पड़ेगा. सो दैट्स व्हाई इट इज़ वेरी वेरी एसेंशियल इन डिफेंस. वन ऑफ द फैसिनेटिंग टॉपिक्स अगेन इन दिस आर्कियोलॉजी इज फॉरेंसिक साइंस. फॉरेंसिक साइंस अगेन इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. अभी फॉरेंसिक में आपको क्वेश्चन बहुत सारे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि हाउ फॉरेंसिक साइंस इज हेल्पफुल इन क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन. अभी लेट्स से इफ देर इज अ मर्डर हुआ है, कितने सारे आपने मूवीज भी देखे होंगे. इफ यू हैव सीन इफ सम मर्डर हैज हैपेंड, ओनली थिंग दे नीड इज बॉडी. नाउ व्हेन द बॉडी इज फाउंड दैट पर्सन इज डेड. So let's say that body has decomposed or the murder has happened. So there were multiple cases in the news recently, right? So how to identify that person? Ki this X person died, you know that this person has killed that X person. But how to identify that this was the same person? So usme teen cheeze pehle identify karni padti hai. Age se aap ye karenge, what was the age, right? सो हाउ टू आइडेंटिफाई एज ऑफ द पर्सन, ये होता है कैनाइन इंस्पेक्शन. योर टिथ द लाइक स्कल इज द हार्डेस्ट पार्ट ऑफ ह्यूमन बॉडी. राइट. तो कैनाइंस जो कैनाइन मतलब टूथ इंस्पेक्शन आप कर दो इसमें, कैनाइन भी नहीं टिथ. तो टिथ अगर आप देखेंगे दे विल बी इंटैक्ट एंड द नंबर ऑफ द टिथ यू कैन ऑलवेज डिटरमिन द एज ऑफ द पर्सन. देन देर इज द ऑसिफिकेशन, जो अपना स्कल होता है. देर आर मल्टीपल ऑसिफाइंग सेंटर्स, बहुत सारे सूचर्स होते हैं. ते सूचर्स फ्यूज हुए हैं कि नहीं, ऑन द बेसिस ऑफ दैट ऑल्सो यू कैन डिटरमिन द एज, राइट. देन यू वॉन्ट टू डिटरमिन द सेक्स ऑफ द पर्सन, वेदर दैट वॉज फीमेल और मेल. अभी इसमें वन इज पेल्विस हेल्प्स यू अलॉट. द पेल्विस डिटरमाइंस द वुमेन का पेल्विस अलग होता है, मेल का पेल्विस अलग होता है. The women pelvis is very broader होता है, broad and short. Male pelvis is very narrower, right? Broader क्यों होता है women pelvis? Again for the birth of the child. आप अगर skull भी देखेंगे, chin of the women is U shaped होती है, male की थोड़ा V shaped होती है. Zygomatic bone देखेंगे, zygomatic bone male में तो बहुत बड़ा होता है, female में छोटा होता है, right? All these things can be observed and the sex of the person can be determined. Then the race of the person, there are multiple racial features, on the basis of it race can be determined, right? So this is how a person can be identified, right? Ki this was the same person. Abhi uske height bhi bhi determine kar sakte hain. The height of the person also can be determined. Right? Ye sab kar sakte hain. Okay, theek hai. Then the forensic mein sabse important kya hai? ब्लड ग्रुप. सो ब्लड ग्रुप आप ABO, राइट. ABO से मल्टीपल थिंग्स कैन बी आइडेंटिफाइड, वेदर इट इज़ पैटर्निटी डायग्नोसिस. बहुत सारे लाइक व्हाट थिंग्स दे आइडेंटिफाई, इट इज़ ब्लड. कोई भी क्राइम सीन होता है तो दे ट्राई टू फाइंड आउट ब्लड, सीमेन और समथिंग लाइक दैट. ब्लड, देन फिंगरप्रिंट्स, एंड देन ऑफकोर्स द मेजर इज डीएनए फिंगरप्रिंटिंग. ओके. So this is very, very important. All these things, it is very good given in both PNAT and Braintree. बहुत अच्छा सुंदर दिया है ये दोनों इसमें. Okay? So this you should go through. इसी पे based एक है methods and principles of personal identification and reconstruction. This question was asked in 2019. ये 2019 में क्वेश्चन पूछा था इस पे, व्हेन आई अपीयर फॉर द सेकेंड टाइम, राइट. अभी जैसे मैं बोल रहा हूँ कि यू फाउंड वन बॉडी, मतलब कोई एक आपको ये मिल गया डीकम्पोज्ड ह्यूमन बॉडी, और यू जस्ट गॉट सम पार्ट्स ऑफ दैट ह्यूमन बॉडी. सम पार्ट्स क्या ये बोले आपको, मतलब यू गॉट जस्ट बोन्स. सो हाउ यू विल कंस्ट्रक्ट इट, अगेन यू विल आइडेंटिफाई एज. आप एज आइडेंटिफाई करेंगे, रेस आइडेंटिफाई करेंगे, एंड सेक्स आइडेंटिफाई करेंगे, राइट. सो यू विल ट्राई टू मेक आउट द फेस. फेस वो हाउ दैट पर्सन
used to look alike, you will try to identify. ओके तो एज कैसे करेंगे, रेस कैसे करेंगे, सेक्स कैसे करेंगे, हाइट कैसे करेंगे, राइट? सो यू जस्ट इमेजिन, डिड वी नो हाउ नियांडरथल कैसे दिखते थे, होमो सेपियंस कैसे थे, होमो इरेक्टस कैसे दिखते थे? वी डिड दिस बाय दिस मेथोडोलॉजी ओनली. बाय देयर ऑल दी स्केलेटल रिमेन्स वी क्रिएटेड दोज थिंग्स, ये ऐसे दिखते होंगे. Neanderthals must be looking like this on the basis of their this only. Okay, so this is also very very important. This is very good given in Braintree. Braintree में बहुत अच्छा दिया, एक ही पेज दिया लेकिन बहुत सुंदर दिया. Okay, then comes our last is applied human genetics. Applied human genetics, paternity diagnosis. Who is the father of the children? राइट, मदर तो पता होता है कि फादर कौन है, ये पता करने के लिए वन इज योअर ब्लड ग्रुप, देन योअर ऑफ कोर्स योअर डीएनए फिंगरप्रिंटिंग. दिस इज द मेजर थिंग, राइट? एनडी तिवारी केस, फेमस एनडी तिवारी केस, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. ठीक है, देन द जेनेटिक काउंसलिंग, इट्स गिवन इन Braintree. जेनेटिक काउंसिलिंग में देख लीजिए, what is the need ऑफ जेनेटिक काउंसिलिंग. आई हैव ऑलरेडी कवर दिस इन 9.4 में मैंने कवर किया है. वॉट इज द नीड ऑफ जेनेटिक काउंसिलिंग, देन वॉट आर द टेक्निक्स क्या यूज किए, फंक्शंस क्या है, सिग्निफिकेंस क्या है. ठीक है, देन ये वाला टॉपिक बहुत न्यूज में चल रहा है, यूजेनिक्स, यूथेनिक्स, यूफेनिक्स एंड मोर दिस यूजेनिक्स. विल कम टू यूजेनिक्स लेटर. अभी यूथेनिक्स क्या बोलता है? यूथेनिक्स बोलता है कि बच्चा जैसा भी हो, जो भी जन्म लिया है तो उसको बढ़िया एनवायरनमेंट प्रोवाइड करना चाहिए. इफ वी प्रोवाइड बेटर एनवायरनमेंट वी कैन, उसका डेवलपमेंट बढ़िया होगा. ठीक है, सो कैन वी यू लिंक दिस टू 9.1 ट्वीन स्टडीज, राइट? ट्वीन स्टडीज में क्या किया, एक बच्चे को अमीर जो भी विद द सेम जेनेटिक मटेरियल मोनोजाइगोटिक ट्वीन्स मतलब एक ही जाइगोट से जो तैयार है, सो दैट इज 100% जेनेटिक मटेरियल इज सेम. You keep one in A house, another in B house. Genetic material same hai, but both are exposed to different atmosphere and environment. So the growth and development of this both these children will be different. Okay? So that is euthenics. Like provision of ek bachche ko navoday mein dala, dusre bachche ko dusre koi school mein dala. So navoday wala bachcha bahut acha perform kar raha hai. So that is change of the environment. यूफेनिक्स बोलता है आफ्टर द बर्थ ऑफ द चिल्ड्रन चेंजिंग द जीनोटाइप और फिनोटाइप. चेंजिंग द जीनोटाइप मीन वॉज कि जीनोटाइप कैसे चेंज करेंगे, जीन को छेड़ेंगे. अच्छा, इंसुलिन नहीं प्रोडक्शन हो रहा है, देन वी विल प्ले विद द जीन एंड वी विल इंट्रोड्यूस समथिंग विच विल हेल्प इट टू डेवलप और प्रोड्यूस इंसुलिन इन द बॉडी, राइट? और फिनोटाइप मतलब फिनोटाइप से खेलेंगे, जस्ट सच एज हीमोफीलिया, राइट? बट सबसे अगर डेंजरस कुछ है तो दैट इज यूजेनिक्स इज सोशल सेलेक्शन. उनका मानना है कि वी नीड टू सोशली सेलेक्ट, मार्शल रेस एंड ऑल दोज थिंग्स इट बिलीव्स इन. सो यूजेनिक्स, मेनी पीपल रिलेट यूजेनिक्स विथ रेसिज्म. तो यूजेनिक्स वाले क्या बोलते हैं, प्रोपोनेंट्स दैट good people should marry, like the people who are handicapped they should not marry, something like these things are said by eugenics. This is a very controversial thing. It is given, good content is given in Braintree. आप refer करिए इसको, इसमें अच्छा content दिया है Braintree में. ठीक है, then your DNA technology in decision medicine already covered in 9.1 rDNA technology. ठीक है, then your serogenetics and cytogenetics, this is very good given in anthropology simplified, and आपका ये peanut में भी अच्छा दिया है. ठीक है, I'm not explaining more on this,
इट्स बीन ऑलरेडी अ वेरी वेरी लॉन्ग लेक्चर, बट लाइक इसके साथ हम फिजिकल एंथ्रोपोलॉजी फिनिश करते हैं. आई टेक अ स्पेशल लेक्चर ऑन हाउ टू इंटरलेट दोज कॉन्सेप्ट एंड ऑल दैट. ओके, वो मैं एक अलग लेक्चर में ले लूँगा. सो टिल दैट टाइम योर